Gonjang Monastery is a colorful Buddhist monastery known for its golden statue. ये गैंगटॉक के प्रसिद्ध मोनास्ट्री में से एक है और गैंगटॉक के सबसे अच्छे आकर्षण में से एक है। इसका जो आर्किटेक्चर है, जो कलरफुल आर्किटेक्चर के लिए ये बहुत जाना जाता है, जिसमें पारंपरिक तिब्बती और बौद्ध डिज़ाइन तत्व किया गया है।